बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में जो कुदरती आफत आई, बादल फटे और उसके बाद एक तवील सैलाब आया, उसके बाद जो जाँ बहक अफराद है उनकी तादाद 320 से क्रॉस कर गई है। 320 से ज़ायद लोग अब तक जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि अभी भी ये बताया जा रहा है कि मलबे तले दर्जनों अफराद जो हैं वो फंसे हुए हैं। कुछ पता नहीं कि वो ज़िंदा हैं या वो ज़ख्मी हैं या वो वहाँ पर इंतकाल कर गए हैं। तो लिहाजा अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल नहीं है, इसलिए नुकसानात के हवाले से कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने महकमा तामीरात व मवासलात CNW को तकरीबन 1.5 अरब रुपए जारी कर दिए हैं और उन्हें कहा गया है कि जितना भी मवासलाती निज़ाम तबाह हुआ है उसकी बहाली के लिए काम शुरू किया जाए। 1.5 अरब रुपए PDMA को भी जारी किया गया है, जो कि वहाँ पर बहाली का काम कर रही है। वहाँ पे उन्होंने खाने की चीज़ें, दीगर जो बर्तन है वो, कंबल, चटाइयाँ, टेंट, जितना भी काम होगा वो सारा वही करेंगे। लेकिन इस पूरे अमल के अंदर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुकम्मल तौर पे गूंगी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुंह में ज़बान नहीं है जो कि उनके लिए आके वहाँ पे इस्तेमाल हो सके और वो बात कर सके। इस तमाम जो भी सानहा हुआ, पूरा वाक़या हुआ, इसमें अभी तक खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान मुशीर इत्तलात बैरिस्टर डॉक्टर मोहम्मद अली सैफ साहब, कम से कम मैंने उन्हें किसी टेलीविज़न पे नहीं देखा कि वो आके किसी टीवी पे ये बता सकें कि अब तक आखिर हुआ क्या है और हुकूमत क्या कुछ कर रही है। अभी तक उन्होंने एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद नहीं की है जहां पे वो मीडिया को ब्रीफ कर सकें कि आखिर हुआ क्या है, आखिर मसला क्या है। 2010 के सैलाब जब आए थे तो रोज़ाना मियां इफ्तिखार हुसैन साहब जो उस वक्त सूबाई वज़ीर इत्तलात थे, वो रोज़ाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, तमाम डिटेल शेयर करते थे। यही बैरिस्टर सैफ साहब जब 2022 में सैलाब आया या उससे पहले जब भी वो मुशीर इत्तलात थे, उस वक्त भी वो मीडिया को हर वक्त ब्रीफ करते थे। जितनी भी चीज़ें आती थी उनकी ब्रीफिंग बाकायदगी से इसी इत्तला सेल में होती थी। लेकिन न जाने उनका हुकूमत के साथ ऐसा क्या नाराज़गी आई है, ऐसी क्या खफगी आई है, एक तवील अरसे से वो मीडिया पर सामने नहीं आए हैं। सिर्फ उनकी ये जिम्मेदारी है कि रोज़ाना सुबह होते ही उनके PRO कुछ 8-10 स्टिकर शेयर कर देते हैं। किसी भी उस वक्त की जो रूटीन एक्टिविटी होती है पंजाब हुकूमत की, फेडरल गवर्नमेंट की, उससे मुतालिक वो इन्फॉर्मेशन जारी कर देते हैं, अपना बयान जारी कर देते हैं और ये उनकी हाजिरी होती है। इससे बढ़ के और कुछ नहीं होता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, बैरिस्टर सैफ साहब, उनकी कारकर्दगी, जिस काम को उनको रखा गया है वो तो वो नहीं कर रहे हैं, लेकिन जाहिर बात है इमरान खान से मुलाकात के लिए वो वाहिद जरिया हैं जो कि उनका वहाँ पे एक्सेस है, वो अडयाला जेल के अंदर जाते हैं। तो अगर उनसे मुशीर इत्तलात का ओहदा नहीं संभल रहा है या उनकी नाराज़गी इतनी है कि वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को यहाँ पे डिफेंड करने के लिए तैयार नहीं है, तो उन्हें कोई और महकमा दे के वहाँ पे एडजस्ट किया जा सकता है कि वो कैबिनेट भी रहें, मुशीर भी रहें और इमरान खान से राब्ता भी रहे। बैरिस्टर सैफ साहब के ऊपर कभी भी करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं लगा है, लिहाजा उन्हें कोई मसला नहीं होगा कि उनका महकमा तब्दील हो जाए। कुछ लोग होते हैं जिनको महकमे में ये मसला होता है कि जी यहाँ पे सेटिंग हो गई है, यहाँ से आमदन आ रही है, कमीशन आ रहा है, तो उसको चेंज नहीं करते। लेकिन बैरिस्टर सैफ साहब का ऐसा कोई भी अब तक ऐसा कोई स्कैंडल सामने नहीं आया, कोई शिकायत तक सामने नहीं आई कि वो यहाँ पे करप्शन कर रहे हों, लिहाजा उनका पोर्टफोलियो चेंज करते कोई मसला नहीं होगा। मुशीर इत्तलात साहब तो टोटली गायब थे ही, वो तो सामने आए नहीं। अब आगे बात बनती है रेस्क्यू 1122 की। रेस्क्यू 1122 एक बहुत मेगा ऑपरेशन उन्होंने किया है, उनका पूरा स्टाफ इसके अंदर एंगेज रहा है, उनके लोग वहां पे एंगेज रहे हैं, उनके तैराक से लेके उनके जितने फायर फाइटर्स थे, उनके जितने वहां पे लोग थे ग्राउंड पर थे, उन सब ने काम किया। लेकिन रेस्क्यू 1122 को भी इस वक्त उनकी जबानबंदी कर दी गई है और मीडिया से वो खुल के बात करने को तैयार नहीं है। उन्हें मना किया गया है कि वो मीडिया को कोई भी स्टेटमेंट जारी नहीं करेंगे। जो स्टेटमेंट भी जारी होगी वो पूरी एक ब्यूरोक्रेटिक हायरार्की बनाई गई है कि जी ये बंदा इसको पास करेगा, उसके बाद आप मीडिया को देंगे। इतने टाइम के अंदर सब कुछ गुजर चुका होता है, उस बयान की कोई अहमियत नहीं होती है। सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो डेटा उन्होंने जारी किया जुमे की रात को, उसके मुताबिक पूरे खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन कोई 189 लोग जाँ बहक हुए थे। फिर अगले दिन जुमे के हफ्ते के रोज सुबह उन्होंने डेटा जारी किया और वहां पे तकरीबन कोई 200 लोग थे और उसके 2 ही घंटे बाद डेटा जारी किया तो उसको 320 पे ले गए। इतना आउटडेटेड डेटा था PDMA का कि हैरानकुन तौर पे उसको कोट करते हुए मसला बन रहा था कि आखिर किसका फिगर कोट किया जाए। DC बुनेर का फिगर कुछ और था, PDMA का फिगर कुछ और था और NDMA इतना बड़ा इदारा बना हुआ है, उनका फिगर कुछ और था। PDMA के साथ भी जो उनके मीडिया के तर्जुमान है, जो उनके DG साहब हैं, मैंने खुद राब्ता किया, उनसे राब्ता तक नहीं हो रहा था कि वो आके बात तो करें कि सूरत हाल क्या है, कुछ डेटा जो है वो फ्रेश इशू करें। लेकिन PDMA भी मुकम्मल तौर पे गूंगा था। जो इन दोनों महकमों के वजीर साहब हैं, नेक मोहम्मद साहब, उन तक एक्सेस करने की कोशिश की गई तो बताया गया कि उनका जी पेज एक्टिव है,
पेज से आप डेटा ले लें, मीडिया पे कोई बात करने को तैयार नहीं है। मुकम्मल तौर पर कोई भी इस डिपार्टमेंट की, इस हुकूमत की कोई भी ओनरशिप लेने को तैयार नहीं था। एक फैसल अमीन गंडापुर साहब, वो अक्सर औकात सामने आते हैं, अपने भाई की खातिर मीडिया को फेस करते हैं, वो भी 24 घंटे गायब रहे और फिर हफ्ते के रोज कहीं आके उन्होंने ट्वीट्स वगैरह कर की डेटा शेयर कर दिया। मुजम्मिल साहब भी निकल आए, उन्होंने भी डेटा शेयर किया कि जी हमने फंड जारी कर दिए हैं और यही काम हुआ। फिर मुशीर सेहत साहब, वो जाके बुनियाद में बैठ गए कि जी हम जा रहे हैं वहां पे लोगों को जो जरूरियात है वो फराहम करेंगे। ये तमाम पूरे अमल के अंदर कहीं पर भी मीडिया की ओनरशिप नजर नहीं आ रही थी। अली अमीन गंडापुर साहब बेई खान में थे और वहीं बैठे रहे और फिर जब प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ा तो उन्होंने फैसला किया कि अब वो जाके मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैवल करेंगे, बुनेर भी जाएंगे, सवात भी जाएंगे, जहां जहां पर भी ये वाकयात हुए वहां पे पहुंचेंगे। तो इस पूरे अमल के अंदर मीडिया के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुकम्मल तौर पर गायब रही और ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि उनके मुखालिफिन के पास वो सोशल मीडिया नहीं है जो कि पीटीआई के पास है। जो तरीकाकार खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने, ये पहली बार नहीं है, ये दूसरी तीसरी बार हो गई है कि ऐसे वाकयात होते हैं, डिजास्टर होते हैं और हुकूमत मुकम्मल तौर पे ब्लैंक होती है, मीडिया से वो आंखें चुराती है, मीडिया से राब्ता नहीं करती है, आंखें बंद कर देती है, मुंह बंद कर देती है और फिर सब कुछ जो है वो अल्लाह के नाम पे चलता है जैसा चल रहा होता है। अगर ये सब कुछ यहाँ पर बैठी पीपल्स पार्टी की, एएनपी की, मुस्लिम लीग नून की, जेयूआई की हुकूमत कर रही होती तो यहाँ पे बैठी अपोजिशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया है वो उनका तिया पांचा कर देती। ये उनके लिए एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है कि उनके अपोजिशन के पास वो सोशल मीडिया नहीं, वो एक्टिविटी नहीं कि वो यहाँ पे इनको नकेल डाल सके। अहमद फराज मुगल साहब एक वाहिद वही शख्सियत थे जो कि हर एक चैनल पे नजर आ रहे थे। वो अली अमीन के स्पोक्स पर्सन हैं, उनके अपने साथी हैं, उनके साथ डेरे में रहे हैं, उन्हें ये काम दे दिया कि जी आप हुकूमत के तमाम उमूर जो है वो देखें। तो ये वाजे करता है कि हुकूमत के पास पॉलिसी किधर है, कोई पॉलिसी नहीं है और ये पहली बार नहीं है। इससे पहले जब अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत के खिलाफ ये बात जबान ज़दे आम थी कि ये डिप्टी कमिश्नर की तैनाती के पैसे लेते हैं, ये डीजी की तैनाती के पैसे लेते हैं, ये पोस्टिंग ट्रांसफर के पैसे लेते हैं, ये फंड रिलीज करने के पैसे लेते हैं, करप्शन की यहाँ पे नदियां बह रही हैं। ये बातें जब जबान ज़दे आम हुई तो इमरान खान साहब ने एक मुलाकात में अली अमीन को यही कहा था कि आपकी मीडिया स्ट्रेटजी ठीक नहीं है, आपके खिलाफ की तमाम बातें हो रही हैं, लिहाजा आप एक टीम तैयार करें, वो टीम आपकी मीडिया के ऊपर आपके बयानियों को लेकर आएगी, आपके मुखालिफ के बयानों को काउंटर करेगी। लेकिन वो बात गई, रात गई, बात गई। अली अमीन गंडापुर साहब ने उस बात को सीरियस नहीं लिया और यही वजह है कि उनके मुखालिफिन की कमजोरी का वो फायदा उठा रहे हैं। अगर उनके मुखालिफिन में थोड़ा दमखम होता, थोड़ा सा उनकी अच्छी मीडिया स्ट्रेटजी होती, अगर उनकी सोशल मीडिया टीम अच्छी होती तो आज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को वो नाक चबवा देती। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को इसके बाद भी ये समझ नहीं आएगी कि उन्होंने करना क्या है। मीडिया के लिए ना कोई स्ट्रेटजी है और ना कोई स्ट्रेटजी बनने वाली है। इससे पहले भी ऐसे वाकयात आए, 2-4 दिन सब कुछ हंगामा हुआ और उसके बाद फिर मामला एज यूजुअल चलते रहे। यहाँ पे सिलसिला आज से 15 साल पहले जो प्रोसेस था वैसे चल रहा है जो कि एएनपी दौर का था। जो खासा था पीटीआई का परवेज खटक के दौर में, महमूद खान के दौर में, बतौर वजीर आजम इमरान खान के दौर में, बिल्कुल उसका उलट चल रहा है। और जो कुछ इससे पहले या पीएमएलएन करती है, एएनपी करती है, पीपल्स पार्टी करती है, वो मीडिया स्ट्रेटजी है कि प्रेस रिलीज जारी करनी है, टिकर्स जारी करने हैं, डेटा जारी करना है और एक हैंड आउट जारी करना है। इस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत महदूद है।